एक हरे भरे जंगल में एक चालाक खरगोश और एक बातूनी तोता रहते थे। दोनों की दोस्ती बहुत गहरी थी। खरगोश जमीन पर तेज दौड़ता और मिट्टी खोदता, जबकि तोता आसमान से सब कुछ देखता और चहचहाकर सभी को हंसाता। एक दिन गर्मी बहुत ज्यादा थी। पेड़ पौधे सूखने लगे थे और जानवरों को पानी की भारी किल्लत हो गई थी। तोते ने आसमान से देखा कि जंगल के एक कोने में एक पुराना सूखा तालाब है। उसने तुरंत खरगोश को यह बात बताई। खरगोश ने कहा, अगर हम सब मिलकर मेहनत करें तो इस तालाब को फिर से भर सकते हैं। तोते ने सहमति में सिर हिलाया और जंगल के सभी जानवरों को इकट्ठा किया। सभी जानवरों ने मिलकर काम शुरू किया। हाथी अपनी सूंड में पानी भरकर लाता, बंदर पेड़ों से पत्ते और बेल लाते, जिससे तालाब की दीवार को मजबूत किया जा सके। खरगोश और उसकी टीम मिट्टी खोद खोद कर तालाब को गहरा कर रहे थे और तोता आसमान से सबको निर्देश देता। दिन बीते, हफ्ते बीते। धीरे धीरे तालाब पानी से भरने लगा। बारिश भी हुई और तालाब पूरी तरह लबालब हो गया। जंगल में फिर से हरियाली लौट आई। सब जानवर बहुत खुश हुए। उन्होंने एक बड़ा जश्न मनाया। खरगोश और तोता को सब ने मिलकर धन्यवाद दिया। जंगल के राजा शेर ने कहा, इस तालाब ने हमारी जान बचाई है और ये सब संभव हुआ है हमारी एकता और खरगोश तोते की समझदारी से।